वाह बच्चों, ये देखो ये क्या। और नो, यहाँ तो तीन तीन डमडम कहाँ जा रहे हैं, वो भी ट्रक पे बैठ के। वाह, कितना भयंकर वाला ट्रक है। और इससे कहाँ जा रहे हैं, ये सब लग रहा है मेला देखने जा रहे हैं। वाह, और ये बिल्ली भी जा रही है, ये भी ट्रक पे बैठ के। वाह, क्या बात है। और ये क्या, ये तो गुड़िया है। और ये कहाँ जा रही है, और इसके बच्चे भी हैं। वाह, छोटे छोटे बेबी भी हैं। और ये नए वाले ट्रक पे बैठ के कहीं जा रही है। वाह, ये तो मेला जा रहे हैं। और ये क्या, इसमें तो स्पाइडरमैन भी है ट्रक में। वाह, स्पाइडरमैन मेला घूमने जा रहे हैं। वाह, कितना प्यारा लग रहा है बच्चों। चलो, वाह, और ये क्या, ये तो हाथी लगा। वाह, तुम कहाँ जा रहे हो। चलो चलो, तुम इसमें ट्रक में धक्का मारो। वाह, क्या बात है। और ये क्या, यहाँ तो कितने सारे खिलौने हैं। वाह, ट्रैक्टर, मार्बल गोली, कितने अच्छे अच्छे ट्रैक्टर हैं। वाह, दो दो ट्रैक्टर हैं, कितना प्यारा लग रहा है। और यहाँ मार्बल गोली लोड है। वाह, कितना सुंदर लग रहा है। ओ नो, ये क्या, एक और ट्रैक्टर और उसमें बेबी बैठा हुआ है। वाह, कितना सुंदर लग रहा है। ये क्या, यहाँ तो स्नैक, वो भी जेसीबी के साथ में। क्या हो रहा है यहाँ तो। ओ नो, यहाँ तो कुछ हो गया लग रहा है। वाह, इसने तो स्नैक को मार दिया जेसीबी ने। वाह, चलो, और क्या, ये क्या, यहाँ तो बेबी उल्टा हुआ है, इसको सीधा कर देते हैं। ये तो दुकान वाला बेबी है। वाह, और ये क्या, एक और बेबी। वाह, इसने भी तो दुकान खोल रखा है। वाह, कितना सारा सामान है इसके पास। वाह, चिप्स भी है और कुरकुरे भी हैं। वाह, कितना सारा है इसके पास। वाह, और देखते हैं क्या क्या है यहाँ पे। चलो, तुम लोग जाओ, मेला जाओ घूमने। जाओ, चलो, कोई बात नहीं, ढोल बजा के पहले दिखा दो फिर जाओ। वाह, ये बजा रहे हैं ढोल, कितना प्यारा ढोल बजा रहे हैं। चलो बस करो बस। चलो डोरेमोन, तुम बजा के ढोल दिखाओ। वाह, तुम्हारा तो बहुत अच्छा ढोल लग रहा है। वाह, कोई बात नहीं, तुम रुक जाओ। और तुम चश्मा वाले, वाह, चश्मा वाला बड़ा तेज बजा रहे हो ढोल। चलो बंद कर दो, अब रहने दो बस, अब मत बजाओ। और देखते हैं। वाह, ये क्या, ये बेबी कहाँ जा रहा है, तुम भी मेला जा रहे हो। वाह, जाओ जाओ, तुम भी मेला घूमने जाओ। वाह, चलो जाओ, मेला घूम के आओ। वाह, कितना प्यारा बेबी लग रहा है, ये भी मेला जाएगा। वाह, चलो, तुमको ट्रक पे बैठा देते हैं। वाह, इनको तो हमने ट्रक में बिठा दिया। जाओ तुम दोनों मेला घूम के आओ। वाह, बहुत सुंदर, कितने प्यारे लग रहे हैं। चलो जाओ तुम दोनों, ये ट्रक के साथ में चले जाना। वाह, और देखते हैं ये क्या, ये क्या, ये तो पक्षी है, वो भी बहुत प्यारा पक्षी लग रहा है। वाह, ये चल क्यों नहीं रहा है। वाह, इसको भूख लगी है, चलो इसको कुछ खाने को देते हैं। चलो चलो, इसको बाद में देंगे। और ये क्या, ये तो बेबी है छोटा वाला। वाह, तुम भी जाओ घूमने। वाह, इसके साथ जाओ, चलो जाओ। वाह, और क्या क्या है देखते हैं। वाह, ये तो आर्मी वाला टैंक है। वाह, कितना खतरनाक टैंक है बच्चों। वाह, ये तो इंडियन आर्मी का है। वाह, और एरोप्लेन भी है, इंडिगो। और ये क्या, ये तो मोर है। वाह, चलो तुम नाच के दिखाओ। चलो, वाह, कितना प्यारा चल रहा है ये मोर। और ये क्या, ये तो बुलेट बाइक। वाह, चलो, और क्या क्या है यहाँ पे। वाह, ये क्या, ये तो गाय, यहाँ किसने लटका दिया गाय को। वाह, कितनी बड़ी गाय है, ये तो सूख गई है। ओ नो, और क्या क्या है। वाह, टेडी बियर, कितना खतरनाक है। वाह, और देखते हैं। वाह, ये क्या, दो दो जीप। वाह, दो दो कार खड़ी है। और ये इन्हीं के बच्चे थे जो मेला गए। वाह, और एक बेबी, कितना सुंदर गुड़िया है। वाह, कितना प्यारा लग रहा है ये सब। और ये क्या, ये तो नए नए टॉयस लग रहे हैं। ये क्या है। वाह बच्चों, ये क्या है। वीडियो को लाइक करो इसी बात पे। वाह, चैनल सब्सक्राइब करो। वाह बच्चों, ये देखो प्लेन, कितना बड़ा प्लेन है। वाह, ओ नो, इसने तो टक्कर मार दिया बुलेट को। वाह, बुलेट भी पलट गई। चलो उसको सीधा करते हैं। वाह बच्चों, वीडियो को लाइक करो इसी बात पे।
वाह, चैनल को सब्सक्राइब करो। चलो हमने बुलेट को सीधा कर दिया है और देखते हैं अब। चलो दुकानदार से कुछ सामान खरीदते हैं। वाह दुकानदार, कितना प्यारा लग रहे हो। वाह, दुकानदार के पास तो ट्रक भी है। और ये क्या, ये पाइप वाला कुछ साल्टेड है। वाह, चलो ट्रक लेकर आते हैं, फिर दुकानदार से खरीदेंगे सामान। पहले ट्रक को लेकर आते हैं। वाह, चलो इस गुड़िया को पहले उतार देते हैं और मेला ये गुड़िया नहीं जाएगी। वाह, कितनी प्यारी गुड़िया है। चलो मेला नहीं जाएगी, तुम यहीं पर घूमो और मेला मत जाओ। चलो वाह, चलो इसको यहाँ रख देते हैं और बेबी को उतार करके इसके पास रख देते हैं। गुड़िया का बेबी है छोटा छोटा। ट्रक को खाली कर लेते हैं। चलो सामान इसमें ला देंगे, दुकानदार से सामान खरीदना है बहुत सारा। वाह, आ गया ट्रक। चलो वाह, ट्रक तो कितना खुश लग रहा है। वाह बच्चों, वीडियो को लाइक करो। चलो दुकानदार कैसे दिया, बिस्किट कितने का दिया, दे दो हमें दो। वाह, पैसे बाद में देंगे। वाह, चलो 2 बिस्किट हमने ले लिया है। अब इसमें चिप्स तो आएगा नहीं, अब क्या करें। अब दूसरा ट्रक खाली करवाते हैं। वाह बेबी, तुम उतरो ट्रक से और ट्रक को खाली करो। चलो तुम उतर के अपने घर चले जाओ। जाओ, वाह, तुम जाओ अपने घर को। और ये हाथी दादा, तुम भी जाओ अपने घर को तरफ। चलो हम दूसरा ट्रक भी ले आए। वाह, इसमें लोड करते हैं चिप्स। दुकानदार चिप्स भी दे दो। वाह, कितना प्यारा दुकानदार है बच्चों। वीडियो को लाइक करो इसी बात पे। चलो चिप्स को लाद लेते हैं। वाह, ये तो एक ही में फुल हो गया ट्रक। वाह, 2 लाद लेते हैं। चलो हमारे 2 ट्रक फुल हो गए। वाह बच्चों, वीडियो को लाइक करो इसी बात पे, चैनल सब्सक्राइब करो। और ये क्या, वाह, ये तो जेसीबी है। ओ नो, कितनी बड़ी जेसीबी। वाह, एक ट्रेन भी है। वाह, ये ट्रेन देखो बच्चों, ये तो टैंक वाली ट्रेन है। वाह वाह बच्चों, वाह कितना प्यारा लग रहा है ये तो। वाह, चलो वीडियो को लाइक करो इसी बात पे। और ये जेसीबी को चला के देखते हैं। वाह बच्चों, कितना प्यारा जेसीबी है। चलो जेसीबी तुम चल के दिखाओ। वाह बच्चों, ये तो जेसीबी चल दिया। वाह, और नो, ये क्या, इसमें तो टक्कर मार दिया। वाह, चलो इसको अलग कर देते हैं पहले। चलो और चल के दिखाओ। वाह, कितना प्यारा लग रहा है। और ट्रेन भी है। वाह, कितनी प्यारी ट्रेन है। और ये क्या, ये तो बड़े कान वाला खरगोश जानवर। चलो तुम जेसीबी के ऊपर बैठ जाओ। वाह, कितना प्यारा लग रहा है। वाह, ये तो जेसीबी के ऊपर बैठ गई। वाह, और ये क्या, यहाँ तो जानवरों ने अटैक कर दिया है। वाह, और स्पाइडरमैन अकेले लड़ाई लड़ रहे हैं। चलो यहाँ पर पहले बंदूक लेकर आते हैं किसी का। वाह, ये गन मिल गई। चलो इससे मारते हैं सारे जानवरों को। वाह, चलो इसको पहले शेर को मारते हैं। वाह, चलो स्पाइडरमैन को आज़ाद करवाते हैं। मारो इसको। चलो इसको हमने भगा दिया। और ये जानवर कितने खतरनाक जानवर हैं। चलो इनको भी मारो। वाह वाह, कितना खतरनाक जानवर है बच्चों। ये क्या, ये तो शेर है। वाह, ये तो बहुत खतरनाक है। चलो स्पाइडरमैन को हमने आज़ाद करवा दिया। स्पाइडरमैन चलो जाओ। वाह, तुम जाओ अपने घर को, बस अब लड़ाई मत करना। और तुम लोग भी अपने अपने घर जाओ। और ये थैंक यू बंधु, तुमने मदद किया स्पाइडरमैन को। अब स्पाइडरमैन ये गन तुम ले लो, तुम अपने पास ये गन रखो। और ये क्या, ये तो हाथी दादा और जानवर भी। वाह, यहाँ तो जानवर हैं और हाथी अकेले हैं। चलो तुम अपने घर को तरफ चलो, नहीं तो ये जानवर तुमको मारेंगे। ओ नो, चलो इनको भी मार दो और मारो। चलो बच्चों ये देखो। और क्या, ये क्या, ये तो मोनिस्टर ट्रक है। वाह, कितना पावरफुल लग रहा है ये। चलो क्या बात है। ये जीप, वाह कितनी खतरनाक जीप लग रही है। वाह बच्चों ये देखो। ये क्या, ये तो गणेशा, बाल गणेशा, कितना प्यारा लग रहा है। वाह बच्चों, वीडियो को लाइक करो इसी बात पे। और ये क्या, ये तो कोई नया टॉयस लग रहा है। चलो इसको चला के देखते हैं। वाह, ये चलेगा कहाँ से बच्चों। इसी बात पे चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक करो बच्चों, लाइक करो। चलो हम इसको चालू करके देखेंगे ही, चाहे जो हो जाए। वाह, ये तो चल दिया। वाह,
कितना प्यारा चल रहा है। और नो, इसमें तो एक्सीडेंट कर देगा लग रहा है। वाह, ये पटरी पे क्या कर रहा है। वाह बच्चों, इसके लिए वीडियो को लाइक करो, चैनल सब्सक्राइब करो बच्चों इसके लिए। वाह, अगली बार और अच्छे अच्छे टॉयज दिखाएंगे। वाह, ये देखो, लाइक करो बच्चों, वीडियो को सब्सक्राइब करो, चैनल सब्सक्राइब करो। वाह।